नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों। आज हम आपके लिए लाए हैं एसएससी एमटीएस टायर 2 के कट-ऑफ के 2013 और 2014 के बारे में। दोस्तों इसलिए इस 2013-14 कट-ऑफ को हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं कि दोस्तों देखिए सिर्फ एक साल में कितना कट-ऑफ में अंतर आया है। इसलिए दोस्तों आपको 2013-2014 दोनों के कट-ऑफ के बारे में बताएंगे, तो आप खुद पता लगा सकते हैं कि इस साल 2018 में कितना कट-ऑफ हो सकता है, जो 28 तारीख को डिस्क्रिप्टिव हुआ था। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों चलिए देखिए, बात करें 2013 के कट-ऑफ के बारे में टायर 2 के, तो जनरल का 25 आया था, ओबीसी का 23, एससी का 20 और एसटी का 18 था। तो वहीं देखिए दोस्तों, जबकि 2014 की बात करें, केवल एक साल के अंतर में देखिए कितना अंतर आ चुका है। जनरल का 40, ओबीसी का 38, एससी का 35 और एसटी का 32 मार्क्स है। तो दोस्तों आप लोग खुद अनुमान लगा सकते हैं कि एमटीएस टायर 2 का कट ऑफ इस साल 2018 में जो 28 तारीख हुआ था कितना जा सकता है। दोस्तों आपके हिसाब से कितना कट ऑफ हो सकता है, आप कमेंट में लिखना न भूलें। और दोस्तों अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड अपडेट मिलते रहें। और हमने एक कट ऑफ से रिलेटेड एमटीएस टायर 2 का बना दिया है, मेरे वीडियो में जाके आप देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।